कसूर में बारिश और तेज हवाओं ने गर्मी का जोर तोड़ दिया है। गर्मी में नरमी आई तो लोगों के मुरझाए चेहरे खिल उठे हैं, बताएंगे तकरीम अली। शदीद गर्मी के बाद आज मौसम ने अंगड़ाई ली और ठंडी हवा पहले चलती रही है। आसमान पे गहरे स्याह रंग के बादल छाए रहे हैं। उसके बाद बारिश का सिलसिला शुरू हुआ है। गर्मी का जोर टूट गया और सुबह से मुसवाबाद में, कसूर, खुड़ियां, दुनिया पत्तों की और दीगर शहरों में भी बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश के बाद नशेबी जो एरियाज हैं उनमें पानी भी जमा हो चुका है, लेकिन जिला इंतजामिया की तरफ से फौरी इकदाम किए गए हैं और वो पानी को निकालने का सिलसिला भी जारी है। महकमा मौसमियात की जानब से कहा जा रहा है बारिश का सिलसिला आइंदा चंद दिनों तक भी जारी रहेगा और मौसम मजीद खुशगवार होने का इम्कान है। जी, गुजरात और गिरदोनवा में वक्फे वक्फे से गरज चमक के साथ बारिश का सिलसिला जारी है। मजीद बताएंगे आमिर भट्ट। गुजरात में गुज़िश्ता कई रोज से शदीद गर्मी का सिलसिला जारी था, लेकिन आज मौसम बड़ा खुशगवार हो गया है। सुबह जब बारिश शुरू हुई थी तो उसके वक्फे के बाद दोबारा जब बारिश हुई है तो उसके साथ बाज़ मुकामात पर ज़ालाबारी की भी जो इतलात मौसूल हुई हैं। लोग बड़े खुशीद हाल है क्योंकि काफी दिनों से इतनी शदीद गर्मी थी कि एसी भी काम करना छोड़ गए थे। बारिशों की वजह से मौसम जो है वो खुशगवार चुका है। लोग बड़े खुश हैं कि ईद के बाद ये खुशी दोबारा उनको नसीब हुई है कि मौसम की तब्दीली के साथ साथ लोगों के चेहरे खिल उठे हैं। जी।